चूजे की सिलेक्शन के बाद अहम तरीन मरहला जो है वो फार्म है। फार्म, उसका स्ट्रक्चर कैसा होना चाहिए, फार्म की लोकेशन कैसी होनी चाहिए, इसके ऊपर एक मुकम्मल डिटेल में वीडियो हम लोग जो है अपलोड कर देंगे, वहां से आप फायदा उठा सकते हैं। उसके बाद फीडर आ जाते हैं, ड्रिंकर आ जाते हैं। फीडर और ड्रिंकर की सिलेक्शन भी बहुत अहम रोल अदा करेगी आपकी जो बर्ड है उसकी ग्रोथ में। बर्तनों के बाद हम लोग बात करते हैं लाइट की। लाइट क्योंकि छोटे चूजे के लिए 24 आवर आपको चाहिए। लाइट का बैकअप बहुत जरूरी है। इस बात को इंश्योर करें कि आपके पास लाइट, अगर आप जो नॉर्मली हमारे यहाँ यूज वापडा से लाइट आती है उसके बाद आपके पास बैकअप होना चाहिए। बैकअप के लिए आप क्या कर सकते हैं, सोलर पैनल लगा सकते हैं, जनरेटर रख सकते हैं, यूपीएस रख सकते हैं। इस चीज का लाजमी जो है आप बंदोबस्त करें, ये एक अहम फैक्टर है। लाइट के बाद आता है पानी। पानी जो है, पानी साफ सुथरा पानी, उसकी अवेलेबिलिटी। लोग नॉर्मली जो है गहरे बोर का पानी इस्तेमाल करते हैं फार्म में। जैसा साफ सुथरा पानी इंसान के लिए जरूरी है, ऐसे ही आपके जो बर्ड्स हैं उनके लिए भी अगर साफ सुथरा अच्छा पानी जो है वो अवेलेबल होगा तो उनकी ग्रोथ बहुत ज्यादा बेहतर होगी। अब पानी की अवेलेबिलिटी, जैसे मैंने बताया कि साफ सुथरा पानी अवेलेबल होना चाहिए। पानी का बैकअप भी बहुत जरूरी है। जैसे मैंने लाइट के बैकअप के ऊपर जोर दिया है, पानी के बैकअप के ऊपर भी आप इसी तरह समझेंगे। इस तरह लाइट का बैकअप जरूरी है, पानी का बैकअप भी जरूरी है। आप उसके लिए एक अदर टैंकी जो है छत पे रख सकते हैं, और वो अपने आप बर्ड के हिसाब से कि अगर आप एक दिन का बैकअप कम से कम आपके पास होना चाहिए, आपका जो बर्ड है उसका आप इस बात का खास ख्याल रखें। पानी की अवेलेबिलिटी के बाद टो या बूरा बहुत अहम है, जो आप चूजा डालने से पहले अपने जो फार्म है उसके फर्श के ऊपर डालेंगे। उसके बाद हमारे पास आती है लेबर। लेबर या आप खुद काम करना चाहते हैं वो आपने खुद डिसाइड कर लेना है। नॉर्मली जो 3,000 चूजा है उसके लिए दो लोग जो है, 3,000 3500 चूजे के लिए नॉर्मली लोग जो है वो दो लोग रखते हैं। ठीक है, अगर आप खुद हैं, आप एक खुद इंक्लूड कर लें अपने आप को, साथ में एक आदमी को आप साथ एंगेज कर सकते हैं। इसके बाद फीड है। फीड की सिलेक्शन ये बहुत अहम चीज है। आपने इस बात का खास ख्याल रखना है कि आपने बहुत अच्छी फीड जो है उसकी सिलेक्शन करनी है। कमर्शियल अगर मार्केट से लेनी है, आप फीड खुद भी बना सकते हैं। फीड के मुतल्लिक एक वीडियो जो है मुकम्मल वो आपको मिल जाएगी, वो आप उससे भी फायदा उठा सकते हैं। फीड की सिलेक्शन में खास तौर पर इस बात का ख्याल रखें कि एज के हिसाब से आपने फीड जो है मंगवानी है, और फीड आपके पास बैकअप होना चाहिए। फीड जो है जितना फर्ज करें, आप समझ लीजिए आपको 10 दिन के लिए, 15 दिन के लिए, 20 दिन के लिए जो है वो एक टाइप की फीड चाहिए, तो आप वो एक ही स्लैब में मंगवा के रखें ताकि आपको बर वक्त जो है अपने चूजे को फीड दे सकें। फीड के बाद वैक्सीनेशन है। वैक्सीनेशन आपके कारोबार में रीढ़ की हड्डी की सेहत रखती है। इस बात का खास ख्याल रखें कि टाइम पे वैक्सीनेशन आपने करनी है। वैक्सीनेशन के मुताबिक आपको मुकम्मल एक वीडियो मिल जाएगी, वो भी आने वाले दिनों में आप देख लेंगे। वो आपने जो वैक्सीनेशन प्रॉपर तरीके से अगर आप करते हैं तो वही आपकी इन्वेस्टमेंट को बचाएगी, वही आपके कारोबार की ग्रोथ में अहम रोल अदा करेगी, और वैक्सीनेशन ही आपकी प्रॉफिट को बढ़ाएगी क्योंकि आपको वो मोर्टेलिटी कंट्रोल करेगी, ग्रोथ का ख्याल रखेगी वैक्सीनेशन। और वैक्सीनेशन में दो तरह की वैक्सीनेशन है, एक जो मार्केट में नॉर्मली अवेलेबल है जो रवायती लोग कर रहे हैं, दूसरा देसी तरीका है। देसी तरीके को मुतल्लिक भी हम लोग जो वीडियो एक्सपीरियंस बेस्ड अपलोड कर देंगे। वैक्सीनेशन के सेक्शन में आपको मिल जाएगा।